आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम ऐप ओपन करिए। ओपन करने के बाद नीचे राइट में कॉर्नर में ये आपका प्रोफाइल फ़ोटो का गोल सा आइकन आएगा। इस प्रोफाइल फ़ोटो आइकन पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे आपकी प्रोफाइल आ रही है, उसके बाद ऊपर राइट में ये 3 लाइन आ रही हैं, तो आप इन 3 लाइन पे क्लिक करिए। उसके बाद ये सेटिंग्स एंड प्राइवेसी आएगा, तो सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक करिए। यहाँ पे अब आपको मिलेगा ये नोटिफिकेशंस, तो नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे आकर ये आपका पॉज ऑल आएगा, तो अगर आपका ये ऑन है तो इसे बंद करिए। बंद करने के बाद नीचे आएगा ये पोस्ट स्टोरीज़ एंड कमेंट, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे चेक करिए अगर आपका कोई भी नोटिफिकेशन इस तरीके से ऑफ है, ऑफ सेलेक्ट है, तो नीचे फ्रॉम एवरीवन आएगा, इसे सेलेक्ट करिए। तो इसी तरीके से जो नोटिफिकेशन आपका ऑफ है वो आप फ्रॉम एवरीवन या फिर फ्रॉम प्रोफाइल आई फॉलो वो आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करिए, बस ऑफ नहीं होना चाहिए। तो ये चेक करने के बाद यहाँ पे बैक आइए। उसके बाद फॉलोअर्स एंड फॉलोइंग पे क्लिक करिए। अगर नोटिफिकेशन ऑफ है तो नीचे ऑन पे क्लिक करिए। इसी तरीके से सारे नोटिफिकेशन ऑन करिए। बैक आइए, मैसेजेस आएगा, मैसेजेस पे क्लिक करिए। और सेम अगर कोई नोटिफिकेशन ऑफ है तो नोटिफिकेशन ऑन करिए। तो ये सारे नोटिफिकेशन हमारे ऑलरेडी ऑन है, तो यहाँ पे बैक आएंगे। अब कॉल्स पे आएंगे। अब यहाँ पे अगर आपका ऑफ है वीडियो चैट्स तो फ्रॉम एवरीवन पे क्लिक करिए और इसे सेलेक्ट करिए। अब यहाँ पे उसके बाद इन चारों में से किसी भी ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे तो सबसे नीचे आपको मिलेगा ये एडिशनल ऑप्शन इन सिस्टम सेटिंग्स। तो एडिशनल ऑप्शन इन सिस्टम सेटिंग पे क्लिक करिए और उसके बाद ऊपर ये शो नोटिफिकेशन आएगा या फिर अलाउ नोटिफिकेशन आएगा, तो अगर आपका ये बंद है तो इसे ऑन करिए। उसके बाद ये नीचे सारे नोटिफिकेशन ऑन करिए। अलाउ प्लेइंग साउंड ऑन करिए, अलाउ वाइब्रेशन ऑन करिए। तो इसी तरीके से ये सारे नोटिफिकेशन ऑन करके नीचे ये डायरेक्ट आएगा, डायरेक्ट में इंस्टाग्राम डायरेक्ट आएगा, इस पर क्लिक करिए। अगर आपका ये बंद है तो यहाँ पे इसे ऑन करिए और उसके बाद नीचे ये साउंड आएगा, तो आप साउंड पे क्लिक करिए और यहाँ पे नोटिफिकेशन के लिए कोई साउंड अगर आपका सेट नहीं है तो कोई साउंड सेलेक्ट करिए। तो जैसे कि नोटिफिकेशन के लिए ये वाला हम रिंगटोन लगाएंगे, तो क्लिक करके पहले आप चेक कर सकते हैं और लगाने के लिए सामने अप्लाई आएगा, अप्लाई पे क्लिक करिए, नीचे ओके पे क्लिक करिए। अब आपका ये नोटिफिकेशन साउंड सेट हो गया है और इसका दूसरा तरीका है, तो यहाँ पे ये सेटिंग्स करके बैक आ सकते हैं। अब सेटिंग में साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करिए और नोटिफिकेशन अगर आपका कोई सेट नहीं है, साउंड कोई सेट नहीं है, तो नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए और यहाँ से जो रिंगटोन आप लगाएंगे रिंगटोन पे क्लिक करिए, रिंगटोन सेट करिए। तो नोटिफिकेशन हम सेलेक्ट करेंगे, तो नोटिफिकेशन रिंगटोन सेट करने के बाद बैक आइए और नीचे आकर यहाँ पे डीएनडी आएगा। तो डीएनडी अगर आपका ऑन है, डू नॉट डिस्टर्ब मोड, तो यहाँ पे इसे बंद करिए और ये सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद अब यहाँ से बाहर आ सकते हैं। और अब चेक करिए इंस्टाग्राम साउंड या फिर इंस्टाग्राम नोटिफिकेशन साउंड आ रहा है, अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।